देना बंद करो, बंद करो, बंद करो। कश्मीर के गुनाहों की सजा जम्मू को देना बंद करो, बंद करो, बंद करो। दमन की राजनीति नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, हिटलर राज नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। देखिए, जम्मू में इंटरनेट सेवाओं को पिछले 103 दिनों से बंद किया गया है। हम पूछना चाहते हैं कि क्यों? जब आप कहते हैं कि जम्मू में माहौल ठीक है, अमन और शांति है, और इस बात को तस्लीम करते हैं कि यहाँ के लोग राष्ट्रवादी हैं, उसके बावजूद जम्मू के लोगों को सज़ा किस बात की दी जा रही है? आज मोबाइल इंटरनेट सर्विसेज जो हैं वो एक नेसेसिटी है। यहाँ के नौजवानों को, यहाँ के विद्यार्थियों को, यहाँ के ट्रेडर्स को, यहाँ के प्रोफेशनल्स को, मीडिया मैन को अनगिनत परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है इंटरनेट बंद होने की वजह से, और सरकार खामोश बैठे हुए है। जोर ज़बरदस्ती से यहाँ निज़ाम को चलाने की कोशिश की जा रही है। एक रूल ऑफ विम को यहाँ जम्मू कश्मीर के अंदर फॉलो किया जा रहा है, जिसकी हम कड़ी मजम्मत करते हैं। आज विद्यार्थी ऑनलाइन स्टडीज़ करते हैं, लेकिन उनकी पढ़ाई जो है इसकी वजह से प्रभावित हुई है, और आम जिंदगी में हर एक शख्स आज मोबाइल इंटरनेट सेवाओं के ऊपर डिपेंडेंट है। लेकिन सरकार बगैर कोई कारण दिए इन सेवाओं को बंद करके जिस तरीके से एक हैरासमेंट कर रही है इस सिस्टम की, पैंथर्स पार्टी उसकी कड़ी मजम्मत करती है और सरकार से ये कहना चाहती है कि अगर कश्मीर के अंदर माहौल खराब है, उसकी सज़ा जम्मू को क्यों दी जा रही है? जम्मू में आपको मोबाइल इंटरनेट सेवाओं को बहाल करना होगा, क्योंकि यहाँ के लोग जो हैं वो बहुत डिसअपॉइंटेड हैं आपकी कार्यप्रणाली से, और अगर जल्द से जल्द इन सेवाओं को रिस्टोर नहीं किया जाता तो पैंथर्स पार्टी सिविल सोसाइटी के साथ मिलकर एक मुहिम खड़ा करेगी आपकी तानाशाही रवैये के खिलाफ, आपकी हिटलर नीतियों के खिलाफ, और बगैर कारण दिए आप जो अपने डिसीजंस लोगों के ऊपर थोपने की कोशिश करते हैं, ये जमहूरियत के साथ भी एक बहुत बड़ा मजाक है, एक बहुत बड़ा अपमान है डेमोक्रेटिक सिस्टम का जो जम्मू कश्मीर में हो रहा है।